बस ना कुछ नहीं थोड़ा उनको पीछे जाओ और बैठ जाओ सर आओ गया सर आओ सर गया एक मिनट मेरा सर मैं सामने देख मैं सामने सामने मैडम चलो सर सर अगे बुलाओ चलो थैंक यू निकला मैं शिवांगी जो इलेक्ट्रॉनिक्स को बहुत बहुत मुबारकबाद दूंगी, जिन्होंने बहुत अच्छा एक शोरूम जो है वो प्लाजा में खोला है। और आज की तो डिमांड भी रहती है बहुत ज़्यादा एसीज़ का और उसका, और दोनों बहुत ही अच्छी कंपनियों के इन्होंने खोले हैं। मैं इनको तहे दिल से मुबारकबाद दूंगी। और आगे जिस तरह से रहा है कि हर घर के अंदर रोशन हो, हर घर ठंडा रहे और हर घर खुशहाली लाए, मुझे लगता है यही इनको बहुत बहुत मुबारक इसके ऊपर।